Hi friends, how are you? Hope you are all fine and I am fine also. And myself Hobi Kroy from the Mathematics Icon channel, your mathematics teacher. So in this lecture, we are going to discuss various questions from the inverse trigonometric function chapter, class 12 and NCERT exercise number 2.2. Okay, so we will solve various questions from this chapter, which are very, very important for the board exams. Okay, so in this chapter, I think we had discussed many more things, many more formulas in the last 2-3 lectures. We had got many concepts. We had perceived much more concepts from this chapter as well, which are very, very important for actually for the other chapters as well. Whenever you will solve the different actually differentiation, calculus part, differentiation, integration, and many more chapters are there in this syllabus where this chapter is going to be used. That means various concepts and various properties and various formulas of this chapter will be used again while you will solve this type of the other chapters also of class 12. Okay. So today we will solve various questions and we will solve it first. Okay, and after that we will move to the miscellaneous exercise. Okay, so first question, show that sine inverse twice x root 1 minus x square. For solving this type of questions, you need to remember all the class 11th trigonometry formula, sine twice x formula, cos twice x formula. These formulas are actually most important. Okay, if you want to prove this type of questions. Okay, now in this question, here you can see it is the left hand side and the right hand side. So accordingly, we will start from the left hand side. Okay, now the question is, how can I solve this type of questions? Okay. So remember one thing, if you will be given this type of questions, and whenever some range will be given, you can see the range is given here. If the range is given, then you need to substitute something. X ki jaga aapko kuch substitute karna hai. Jab whenever this range will be given. और जब रेंज गिवन नहीं होगा देन यू कैन प्रूफ इट नॉर्मली. ओके, बट जब ये रेंज रिलेटेड क्वेश्चंस आ जाए, ये देखो एक्स का कुछ रेंज दिया गया, लोएस्ट वैल्यू हाईएस्ट वैल्यू का एक रेंज दिया गया, इस रेंज में एक्स का वैल्यू रहना चाहिए. ठीक है, तो फॉर सॉल्विंग दिस टाइप ऑफ क्वेश्चंस यू नीड टू सब्स्टिट्यूट समथिंग इन प्लेस ऑफ एक्स. नाउ द क्वेश्चन इज, व्हिच टर्म शुड बी सब्स्टिट्यूटेड हियर. Here a big question mark. That means here you have this concept. That means in place of x, why? What should I put? What should I use actually? That depends on your formula. That means how much you remember the formulas, that will be checked now. That means I will check it now. Now you can see sine inverse twice x root 1 minus x square. Now you can see in place of x, which term should be substituted so that you may get some formula here. फॉर्मूला स्ट्रक्चर, जैसे कि हम लोग जानते हैं साइन ट्वाइस एक्स का फॉर्मूला क्लास 11 पे हम लोग को मिला होगा, टू साइन एक्स कोस एक्स. सबसे पहले तो ये आप देखोगे कि बाहर जो है साइन इनवर्स फंक्शन है. बाहर क्या है? साइन इनवर्स. दैट मीन्स ब्रैकेट के अंदर एक्स के जगह इन प्लेस ऑफ एक्स कौन सा टर्म, कौन सा एक्सप्रेशन पुट करने से कुछ फॉर्मूला बन जाए, वो फॉर्मूला इसका हो, मतलब साइन रिलेटेड फॉर्मूलाज. तो साइन रिलेटेड फॉर्मूलाज वी नीड टू रिमेम्बर दिस थिंग्स. साइन रिलेटेड व्हाट दैट मीन्स, कुछ फॉर्मूलाज दैट वी हैड गॉट इन द प्रीवियस क्लासेस, इन द लास्ट क्लासेस, व्हिच आर रिलेटेड टू द साइन फंक्शन. साइन ट्वाइस एक्स, ओके, साइन थ्राइस एक्स, साइन ए प्लस बी, साइन ए माइनस बी, दिस टाइप ऑफ फॉर्मूलाज आई थिंक वी हैव गॉट. ओके, सो हियर साइन रिलेटेड फॉर्मूला, साइन ट्वाइस एक्स इज देयर, टू साइन एक्स कॉस एक्स. स्ट्रक्चर को थोड़ा याद रखोगे, सामने टू है, एग्री,
तो ये फॉर्मूला दिमाग में आ सकता है. नाउ लेट एक काम करते हैं, लेट एक्स के जगह साइन थीटा पुट करके देखते हैं क्या होता है. ठीक है, तो साइन इनवर्स ब्रैकेट के अंदर देखो टू साइन थीटा और रूट वन माइनस साइन स्क्वायर थीटा, देख सकते हैं ऐसे. सो दैट मीन्स साइन इनवर्स टू साइन थीटा रूट ओवर वन माइनस साइन स्क्वायर थीटा, दैट मीन्स कॉस थीटा. ना आइडेंटिटी फॉर्मूला जो अगर मैं यूज करूं यहां, तो साइन इनवर्स ये कौन सा फॉर्मूला है भाई, टू साइन टू थीटा का फॉर्मूला है. साइन इनवर्स और साइन कैंसिल होंगे, क्या आएगा टू थीटा आएगा. टू थीटा की जगह क्या यहाँ पर यूज कर सकते हैं, बिकॉज इट इज आवर एजम्पशन. दैट मीन्स वी कांट लीव आवर आंसर, वी कांट लीव आवर आंसर दिस here because this theta is our assumption, no? Theta is our assumption. We can't leave our answer here. We need to substitute the value of theta, okay? So that we can get the accurate answer. Am I right? So here theta ka value kya hoga? Theta ka value yahan par sin inverse x. So just replace it to sin inverse x. I think here it is your proof. This is the right hand side proof. Okay? ठीक है. Similarly एक क्वेश्चन तुम लोग होमवर्क करोगे है, ये होगा साइन इनवर्स ट्वाइस एक्स रूट वन माइनस एक्स स्क्वायर इक्वल्स टू टू कॉस इनवर्स एक्स और वन बाय रूट टू लेस इक्वल्स टू एक्स लेस इक्वल्स टू. अब बोलोगे सर यहां पर ये जो रेंज दिया गया था व्हाट इज द यूज है, दैट मीन्स वेयर दैट where this range is supposed to be used. Yeah, you may raise this question. अच्छा एक चीज थोड़ा देख लो, यहाँ पर वेरीफाई कर लेते हैं. यहाँ पर एक्स के जगह हम लोगों ने क्या सब्स्टिट्यूट किया था, साइन थीटा. देखो है कि नहीं, ऐसे लिख सकते हैं एक्स के जगह मैंने साइन थीटा तो सब्स्टिट्यूट किया था. अच्छा वन बाय रूट टू मतलब क्या है, साइन पाई बाई फोर, तो साइन टू थीटा और यहां पर माइनस वन बाई रूट टू दैट मीन्स माइनस साइन पाई बाई फोर. अगर साइन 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 कैंसिल हो जाए पाई बाई फोर लेस इक्वल्स टू टू थीटा, लेस इक्वल्स टू क्या है पाई बाई फोर, तो थीटा इक्वल्स टू क्या होगा पाई बाई टू लेस इक्वल्स टू माइनस पाई बाई टू. अच्छा यहां पर ये जो थीटा है ना, ये थीटा दिस थीटा इज अटैच टू व्हिच ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस, यू नीड टू एक्चुअली गेट दिस थिंग्स. ये थीटा देखो यहां पर साइन के साथ लगा हुआ है, मैंने डोमेन रेंज लिखा के दिया था. साइन थीटा का डोमेन क्या होता है, माइनस पाई बाई टू टू पाई बाई टू आई थिंक लिखा के दिया था ना. डोमेन क्या होता है, माइनस पाई बाई टू से लेकर पाई बाई टू तक है ना, साइन का साइन फंक्शन का डोमेन निकला है. देखो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू तक थीटा का वैल्यू ही तो डोमेन है, तो यहां पर ये देखो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू तक निकला है, तो दैट मीन्स इट इज सेटिस्फाइड, इट इज सेटिस्फाइड. दैट मीन्स व्हाट एवर वी हैव अज्यूम्ड हियर दैट विल सेटिस्फाई द कंडीशन ऑफ साइन फंक्शन. एंड व्हिच कंडीशन, दैट द डोमेन ऑफ दिस साइन फंक्शन लाइज बिटवीन माइनस पाई बाई टू एंड पाई बाई टू, इट इज सेटिस्फाइड राइट. बस यही है. Then, to the simplest form, simple form में करना है. Now, देखो tan inverse cos x by 1 minus sin x. Here you can see this is your expression. Now the question is, in this outside tan inverse is there, but in inside some cos sin related expressions are there. So I think if you want to cancel, and I told you if you have the sin inverse in outside, then you need to convert the given expression into sin in inside also. So here you can see tan inverse function is there. So that means in this bracket, whole the expression should be converted to tan function, so that we can cancel tan inverse and tan. मुझे टारगेट यही बनाना है, कैसे मुझे ये tan inverse को कैंसिल करना है. तो tan inverse सामने कब कैंसिल होगा, जब ब्रैकेट के अंदर कोई भी
10 का एक्सप्रेशन आ जाए, है कि नहीं? अब क्वेश्चन तो यही है, हम लोग यहाँ पर 10 का एक्सप्रेशन कैसे लाए, है कि वही फिर से क्लास 11 का फॉर्मूला जाएगा। साइड में दो फॉर्मूला लिख लो, कॉस एक्स इक्वल्स टू, ये फॉर्मूला आप लोग याद है कि नहीं, दिखे तो अगर याद नहीं है तो साइन में लिख लो, सम मल्टीपल फॉर्मूला ही है, ठीक है। और साइन एक्स का फॉर्मूला है देखो, 2 साइन एक्स बाई 2 कॉस एक्स बाई 2, ये दो फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए, है? तो यही फॉर्मूला हम लोग यूज करेंगे यहाँ पर, टेन इनवर्स कॉस स्क्वायर एक्स बाई 2 माइनस साइन स्क्वायर एक्स बाई 2 होल बाई 1 माइनस 2 साइन एक्स बाई 2 कॉस एक्स बाई 2, एग्री? सो दैट मीन्स टेन इनवर्स यहाँ पर ऊपर न्यूमरेटर में वी कैन यूज ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर फॉर्मूला, कॉस एक्स बाई 2 प्लस साइन एक्स बाई 2, ठीक है। और इधर कॉस एक्स बाई 2 माइनस साइन एक्स बाई 2 होल डिवाइडेड बाई 1, ये 1 के जगह अगर हम लोग ये लिखें कॉस स्क्वायर एक्स बाई 2 प्लस साइन स्क्वायर एक्स बाई 2, कैन आई राइट दिस लाइन, माइनस 2 साइन एक्स बाई 2 कॉस एक्स बाई 2, ठीक है ना, कैन आई राइट दिस लाइन। सो टेन इनवर्स देखो ऊपर क्या है और नीचे क्या आएगा, जस्ट कीप इट सेम, दिस न्यूमरेटर पार्ट यू नीड टू कीप इट सेम, एंड इन द डिनोमिनेटर पार्ट आई थिंक ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस 2 ए बी, ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस 2 ए बी, यू कैन सी द फॉर्मूला स्ट्रक्चर, ए माइनस बी होल स्क्वायर। सो कॉस एक्स बाई 2 प्लस साइन एक्स बाई 2 डिवाइडेड बाई कॉस एक्स बाई 2 माइनस साइन एक्स बाई 2, देखो थोड़ा ऐसे लिख लिया क्योंकि यहाँ पर देखो कॉस एक्स बाई 2 माइनस साइन एक्स बाई 2 होल स्क्वायर होगा ना, ऊपर नीचे ये और नीचे एक कैंसिल होगा, बाकी रहेगा एक, लिख सकते ना ऐसे, हाँ। ये करने के बाद टेन इनवर्स, अगर मेरा टारगेट ही है, माय टारगेट इज टू गेट टेन फंक्शन, टेन रिलेटेड स्ट्रक्चर इन द ब्रैकेट पार्ट, ओके, सो दैट वी कैन कैंसिल टेन इनवर्स एंड टेन, ओके। टेन इनवर्स को कैंसिल करना है मुझे किसी तरह, इसलिए मैं डिफरेंट यहां पर थोड़ा थिंकिंग को यहां पर यूज कर रहा हूं। तो यहां पर जो है कॉस एक्स बाई 2 अगर मैं कॉमन लू ब्रैकेट के अंदर देखो तो 1 प्लस टेन एक्स बाई 2 लिख सकते हैं, देखो तो ये कॉस एक्स बाई 2 कॉमन, इसका मतलब क्या होता है, देखो ब्रैकेट के अंदर कॉस एक्स बाई 2 कॉमन, कॉमन लेने का मतलब क्या है, डिवाइड करना, तो डिवाइड में क्या कर रहा हूं, देखो कॉस एक्स बाई 2 कॉमन, इसका मतलब क्या है, इससे तो 1 मिलेगा और इससे क्या होगा, साइन एक्स बाई 2 बाई कॉस एक्स बाई 2 है ना, नीचे भी सेम कॉस एक्स बाई 2 कॉमन लो क्या आएगा, 1 माइनस साइन एक्स बाई 2 बाई कॉस एक्स बाई 2, ऐसा टर्म आएगा कि नहीं, हाँ, कॉमन लेने का मतलब है डिवाइड करना, तो डिवाइड करके तो यही तो टर्म मिलेगा तुम्हें, है कि नहीं? अच्छा यही तुम्हें साइन एक्स बाई 2 बाई कॉस एक्स बाई 2, उसको ही तो मैंने टेन एक्स बाई 2 लिखा था, उसको ही तो टेन एक्स बाई 2 लिखा था, और यहां पर सेम टेन एक्स बाई 2 लिखो और कॉस एक्स बाई 2 कॉस एक्स बाई 2 कैंसिल हो जाएगा, है कि नहीं, ठीक है ना, ठीक है। तो अब क्या होगा, यहां पर टेन इनवर्स ब्रैकेट के अंदर देखो 1 प्लस टेन एक्स बाई 2 बाई 1 माइनस टेन एक्स बाई 2, एग्री, ठीक है। अब क्या करना है देखो, टेन इनवर्स को देखो, अब फॉर्मूला बनाना है मुझे, ये जो 1 है ना, ये 1 के जगह 10 45 डिग्री लिख सकते हैं क्या भाई, ऑब्वियसली वी कैन राइट प्लस 10 एक्स बाई 2 लिख लिया बाई 1 माइनस, ये जो 10 एक्स बाई 2 है इसके साथ भी तो एक 1 मल्टीप्लीकेशन में तो है ऑब्वियसली, है कि नहीं, इसी भी टर्म के साथ 1 तो मल्टीप्लीकेशन में है, सो 1 माइनस ये जो 1 है ना इसके जगह 10 45 डिग्री लिख सकते हैं इंटू 10 एक्स बाई 2। अब बोलोगे सर ये क्या मतलब कुछ भी हो रहा है क्या, यहाँ पर वन के जगह 10 45 डिग्री पुट कर रहे हैं, जहां पर मर्जी है पुट कर रहे हैं, ऐसा तो नहीं है ना, ऐसा नहीं है,
because we are trying to get the structure of 10. Okay, so that's why whatever the process that we can follow, we are following these things. Okay, so that means यहाँ पर एक formula हम लोग जानते हैं 10f plus b, ये सब 11th का formula है भाई, सब 11th का formula है, ये सब formulas जो है धीरे धीरे आपको याद करना पड़ेगा, ये formula है. और our topic is to get this formula structure so that we can use this formula. 10a plus 10b by 1 minus 10a 10b. Here you can see, compare these two formulas, two things. So I think 10 inverse 10a plus b. A plus b. Bas. 10 inverse 10 cancel. 45 degree plus x by 2. 45 degree matlab kya hai? Pi by 4 plus x by 2. This is the answer. A hota hai simplest form. ठीक है. तो ऑब्वियसली यहां पर कॉट इनवर्स बाहर है, तो मेरा टारगेट, आवर टारगेट शुड बी व्हाट, एनी हाउ यू शुड गेट सम कॉट रिलेटेड एक्सप्रेशन इन द ब्रैकेट पार्ट. ये तो नॉर्मल मतलब दिखाई दे रहा है मुझे, है कि नहीं. अब क्वेश्चन ये है, हाउ कुड आई गेट दिस कॉट एक्सप्रेशन इन द ब्रैकेट, एंड फॉर दैट इन प्लेस ऑफ एक्स व्हाट शुड आई यूज एज आवर सब्स्टिट्यूशन. ये वेरी बिग क्वेश्चन मार्क. नो, एक्स की जगह क्या पुट करना है, तो देखो ना, सोचो तो एक्स के जगह क्या यूज करने से यहां पर जो है अंदर जो है कॉट रिलेटेड कुछ एक्सप्रेशन आ जाए. लेट एक्स इक्वल्स टू सेक थीटा. ओके, तो थीटा इक्वल्स टू क्या होगा, सेक इनवर्स एक्स. तो यहां पर बिठाओ तो 1 बाई रूट ओवर sec स्क्वायर थीटा माइनस 1. अब आइडेंटिटी फॉर्मूला थोड़ा याद करो कि sec स्क्वायर थीटा माइनस 1 को शायद हम लोग tan स्क्वायर थीटा लिख सकते हैं. तो cot इनवर्स 1 बाय tan थीटा है कि नहीं. सो दैट मींस cot इनवर्स 1 बाय tan थीटा मतलब क्या है, cot थीटा. cot इनवर्स और cot कैंसिल, थीटा थीटा मतलब क्या है, sec इनवर्स. लो आ गया आंसर. आगे आंसर क्या है, और यहां पर क्या है, साइड में क्या दिया हुआ था, x ग्रेटर देन 1. थोड़ा वेरीफाई कर लो, x की जगह क्या है, sec थीटा ग्रेटर देन 1. तो sec थीटा 1 को हम लोग क्या लिख सकते हैं, sec cos 0 1 है, तो sec 0 भी 1 होगा. तो दैट मींस थीटा ग्रेटर देन 0 डिग्री. ये तो ठीक ही है, क्योंकि sec फंक्शन का याद है 0, π/2, ये होता है ना डोमेन, मतलब रेंज, एंगल का रेंज जीरो से ग्रेटर होना चाहिए. तो यहां पर तो जीरो से ग्रेटर ही आया है, तो सेटिस्फाई. ओके, तो यहां पर तो हम लोगों को सोचने का यहां पर कुछ नहीं है, ठीक है, वो प्रूफ करना है. सो दैट, तो लेफ्ट हैंड साइड शुरू करना है. 10 इनवर्स 2 बाई 11 प्लस 10 इनवर्स 7 बाई 24. तो ये फॉर्मूला है 10 इनवर्स x प्लस 10 इनवर्स y. मैंने फॉर्मूला लिखा के दिया था, देखो थोड़ा. 10 इनवर्स x प्लस 10 इनवर्स y का फॉर्मूला क्या होता है, 10 इनवर्स x प्लस y बाय 1 माइनस x y. ये है फॉर्मूला, देखो लिखा के दिया था मैंने 10 इनवर्स, ये फॉर्मूला प्रूफ भी किया, ठीक है. तो अब थोड़ा ये करो, एलसीएम होगा और क्या होगा यहाँ पर, एलसीएम यहाँ पर क्या होगा, तो यहाँ पर होगा 48 प्लस इधर 11 77 डिवाइडेड बाय 24 इंटू 11 माइनस 14 बाय 11 इंटू 24. एलसीएम क्या है और कुछ नहीं, ये दोनों कैंसिल. तो यहाँ पर 10 इनवर्स 48 प्लस 77 क्या होगा, 7 और 8 15 1 और नीचे क्या है, 24 इंटू 11 ना, 24 इंटू 22 240 और इधर 12 264 माइनस दैट मीन्स 250 है नहीं, काटेंगे तो इधर 2 इधर 1, तो क्या आया आंसर, 10 इनवर्स हाफ आया ना आंसर, 10 इनवर्स हाफ. जस्ट तुम्हें ये जो क्वेश्चन है ये फॉर्मूलास का क्वेश्चन है, ठीक है. क्वेश्चन नंबर 4 थोड़ा देखो क्या है, 2 10 इनवर्स हाफ
प्लस टेन इनवर्स 1 बाय 7 इक्वल्स टू 10 इनवर्स 31 बाय 17 ये आपको प्रूफ करना है। क्वेश्चन नंबर 4 जो है 2.2 एक्सरसाइज का। अब देखो लेफ्ट हैंड साइड अगर मैं यहां पर शुरू करूं 2 10 इनवर्स हाफ प्लस 10 इनवर्स 1 बाय 7। नाउ द प्रॉब्लम इज वी कांट यूज दिस फॉर्मूला हियर। You can't use this formula here until and unless this 2 is excluded from this part. So that means before using the formula, anyhow we have to exclude this 2 from this part. Now, in the last lecture, हम लोगों ने एक formula ये शायद कराया proof 2 10 inverse x equals to 10 inverse twice x by 1 minus x square. So, इसको देखो तो 2 10 inverse x, 2 10 inverse x, formula अगर मैं use करूँ, 10 inverse twice x by 1 minus x square, plus 10 inverse 1 by, ठीक है, 2 2 cancel, 10 inverse 1 by 1 minus 1 by 4, plus 10 inverse 1 by 7. So, 10 इनवर्स ये क्या होगा 3 बाई 4 मतलब 4 बाई 3 प्लस 10 इनवर्स 1 बाई 7। नाउ यू कैन यूज दिस फॉर्मूला। देखो 10 इनवर्स x प्लस 10 इनवर्स y यू कैन यूज दिस फॉर्मूला। ठीक है, ये फॉर्मूला आप लोग यूज कर सकते हैं। यूज करो, यूज करो। ठीक है, यूज करो 10 इनवर्स x प्लस y बाय 1 माइनस एक्स वाई। ठीक है, 10 इनवर्स लो एलसीएम क्या होगा 21 28 प्लस 3 डिवाइड बाय 21 माइनस 4 बाय 21 21 कैंसिल क्या आ रहा है 10 इनवर्स 31 बाय 17। लो आगे आंसर, ये तो प्रूफ करना था। एग्री फिर ठीक है, प्रोसेस समझ में आया। तो सामने टू रहने से आपको यही फॉर्मूला यही प्रोसीजर अप्लाई करना है। फर्स्ट यू नीड टू कन्वर्ट दिस 2 10 इनवर्स x फंक्शन टू 10 इनवर्स बाय यूजिंग द फॉर्मूला 2 10 इनवर्स x इक्वल्स टू 10 इनवर्स 2 x बाय 1 माइनस x स्क्वायर। यही फॉर्मूला एवरी टाइम यू शुड यूज दिस। ओके, सो क्या है 10 इनवर्स रूट 1 प्लस x स्क्वायर माइनस 1 बाय x और इस साइड में क्या दिया हुआ है x नॉट इक्वल्स टू 0। हाँ, x नॉट इक्वल्स टू 0 ही होगा। अगर ये डिनोमिनेटर में अगर x 0 हो जाए तो ये अनडिफाइंड हो जाएगा ना, इंफिनिटी हो जाएगा आंसर इसमें। ठीक है, मतलब x यहाँ पर 0 नहीं हो सकता। ठीक है, तो यहाँ पर देखो रेंज आ गया x का, यहाँ पर वेलोस का कुछ लिमिटेशन आ गया। दैट मीन्स यहाँ पर तो सब्स्टिट्यूशन करना है मुझे, तो x के जगह क्या सब्स्टिट्यूट करने से ब्रैकेट के अंदर जो है कुछ 10 रिलेटेड एक्सप्रेशन जो है वो आ जाए। ठीक है, एक शॉर्टकट ट्रिक मैं आपको लिख देता हूं। ये ट्रिक लिख लो, ट्रिक लिख लो। जब एक्स स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर ऐसा कुछ एक्सप्रेशन आपको दिखाई दे, एक्स के जगह आपको 10 थीटा सब्स्टिट्यूट करना है या फिर एक्स के जगह आप कॉट थीटा सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं। ठीक है, एक्स स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर एक्सप्रेशन जब दिखाई दे तब एक्स के जगह आप साइन थीटा और एक्स के जगह कॉस थीटा सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं। एक्स स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर ये जब एक्सप्रेशन दिखाई दे एक्स के जगह सेक थीटा और एक्स के जगह कोसेक थीटा लिख लो। एक्स के जगह कोसेक थीटा, सेक थीटा और कोसेक थीटा। तो यहां पर देखो 1 प्लस एक्स स्क्वायर देखने में कौन सा लग रहा है भाई 1 प्लस एक्स स्क्वायर
एक्स की जगह क्या सब्स्टिट्यूट करेंगे, टेन थीटा, यस कॉट थीटा करने से भी होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो टेन इनवर्स देखो रूट ओवर वन प्लस टेन स्क्वायर थीटा माइनस वन बाई टेन थीटा, ठीक है। तो ये एक्सप्रेशन ऐसा है ना, टेन थीटा सब्स्टिट्यूट हुआ है, ये शॉर्टकट ट्रिक है। टेन इनवर्स लो, ये कौन सा फॉर्मूला है, सेक्स स्क्वायर थीटा माइनस टेन स्क्वायर थीटा इक्वल्स टू वन। तो यहां से फॉर्मूला बनाओ, वन प्लस टेन स्क्वायर थीटा क्या होगा, सेक्स स्क्वायर थीटा होगा। तो दैट मीन्स रूट सेक्स स्क्वायर थीटा, दैट मीन्स सेक थीटा माइनस वन बाई टेन थीटा, राइट है। सो दैट मीन्स टेन इनवर्स सेक थीटा की जगह अब पूरा एक्सप्रेशन को साइन कोस में हम लोग तोड़ेंगे, ठीक है। वन बाई कोस थीटा माइनस वन, और इधर साइन थीटा बाई कोस थीटा। तो टेन इनवर्स वन माइनस कॉस थीटा है, एलसीएम तो कॉस थीटा कॉस थीटा कैंसिल ही हो जाएगा बाय साइन थीटा। देखो तो ऐसा है कि नहीं, वन माइनस कॉस थीटा बाय साइन थीटा। इसको क्या करना है, जिससे मुझे ब्रैकेट के अंदर कुछ टेन का एक्सप्रेशन मिल जाए, क्या कर सकते हैं यहां पर, वन माइनस ये जो देखो टेन इनवर्स, ये जो वन माइनस कॉस थीटा दिखाई दे रहा है ना तुम्हें, इसका कोई फॉर्मूला है क्या, क्लास इलेवेंथ में मिला होगा, ये दो फॉर्मूला साइड में लिख लो, वन माइनस कॉस टू थीटा टू साइन स्क्वायर थीटा, याद आ रहा है कुछ, वन प्लस कॉस टू थीटा क्या टू कॉस स्क्वायर थीटा, याद आ रहा है कुछ, ये दो फॉर्मूलास मल्टीपल्स ऑफ मल्टीपल। तो अगर यहां पर ये दो फॉर्मूला पहले लिखो, ये दो फॉर्मूला पहले लिखो, लिखने के बाद देखो एक ट्रिक मैंने सिखाया था, अगर यहां पर टू ना हो तो इधर क्या हो जाएगा बाई टू, इधर अगर टू ना हो तो क्या हो जाएगा बाई टू। तो दैट मीन्स वन माइनस कॉस थीटा फॉर्मूला क्या आ रहा है, टू साइन स्क्वायर थीटा बाई टू, और नीचे साइन थीटा का फॉर्मूला है टू साइन थीटा बाई टू कॉस थीटा बाई टू, ये सब क्लास इलेवेंथ का फॉर्मूला है। इसलिए मैंने बार बार बोला था कि ट्रिग्नोमेट्री जब कर रहे हो क्लास इलेवेंथ क्लास फॉर्मूलाज ट्राई टू रिमेम्बर ईच एंड एवरी फॉर्मूलाज दैट विल बी यूज्ड इन क्लास 12 आल्सो। देखो हर जगह आपको यूज करना पड़ रहा है ट्रिग्नोमेट्री का फॉर्मूलाज। तो एक चार्ट बनाओ, चार्ट बना के वॉल में लगाओ, चिपकाओ उसको, ठीक है, फिर बार बार उसको देखते रहो फॉर्मूलाज चार्ट को, ठीक है। तो आंसर क्या है, थीटा बाई टू, थीटा की जगह क्या रिप्लेस होगा, थीटा की जगह क्या रिप्लेस होगा, टेन इनवर्स एक्स। देखो यहां से थीटा मतलब क्या है, टेन इनवर्स एक्स टू हाफ टेन इनवर्स, हो गया ना प्रूफ। सेवन, टेन इनवर्स वन माइनस कॉस एक्स बाय वन प्लस कॉस एक्स, जीरो लेस देन एक्स लेस देन पाई। अभी भी जस्ट मैंने फॉर्मूला लिखाया था, देखो अभी मैंने फॉर्मूला लिखा है, रूट ओवर वन माइनस कॉस एक्स मतलब क्या है, टू साइन स्क्वायर एक्स बाई टू, और इधर टू कॉस स्क्वायर एक्स बाई टू है नहीं। तो यहां पर टेन इनवर्स टू टू तो कैंसिल, और रूट के अंदर देखो स्क्वायर भी है तो क्या रह जाता है, साइन एक्स बाई टू बाई कॉस एक्स बाई टू है कि नहीं। तो दैट मीन्स टेन इनवर्स टेन एक्स बाई टू, टेन इनवर्स और टेन कैंसिल, सिर्फ रह जाता है एक्स बाई टू, बस यही तो आंसर है, खत्म है। क्वेश्चन नंबर एट जो है आप लोग होमवर्क करेंगे, क्वेश्चन नंबर एट के जैसा सेम टू सेम मैंने कराया आज का जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो, क्वेश्चन नंबर एट आप लोग होमवर्क करेंगे, अगर नहीं हुआ तो मुझे बोलेंगे कि सर ये क्वेश्चन नहीं हुआ, जो सर आई विल सॉल्व इट, ओके। फिर क्वेश्चन नंबर टेन जाओ, क्वेश्चन नंबर टेन इनवर्स क्या था, थ्री स्क्वायर एक्स माइनस एक्स क्यूब बाई ए क्यूब माइनस थ्री ए एक्स स्क्वायर, साइड में क्या लिखा हुआ है, माइनस ए बाई रूट थ्री लेस देन एक्स लेस देन ए बाई रूट थ्री, ये है क्वेश्चन।
अब इसको सेम वही तुम्हें अंदर तो यहां पर क्या एक्सप्रेशन लाना है, 10 का एक्सप्रेशन लाना है नहीं? तो एक फॉर्मूला 10 3 थीटा का फॉर्मूला, ये फॉर्मूला क्लास 11 का है, 10 3 थीटा का फॉर्मूला, ठीक है? वही फॉर्मूला यहां पर थोड़ा देखो तो एक्स के जगह अगर मैं 8 10 थीटा सब्स्टिट्यूट करूं, क्योंकि मुझे सब्स्टिट्यूट करके ही करना है, रेंज है, तो यही फॉर्मूला दिमाग में रखो, 8 10 थीटा सब्स्टिट्यूट करो तो देखो क्या आ रहा है, 10 inverse 3 square 8 10 थीटा माइनस a³ 10³ थीटा बाय a³ - 3a x² की जगह s² 10² थीटा। देखो तू है क्या रहा है, देखो ओके, तो दैट मीन्स 10 inverse 3a³ 10 थीटा माइनस a³ 10³ थीटा डिवाइडेड बाय a³ - 3a³ 10² थीटा। तो दैट मीन्स 10 inverse a³ अगर मैं कॉमन लू, देखो तो 3 10 थीटा - 10³ थीटा डिवाइडेड बाय 1 - 3 10² थीटा, ठीक है? यहां पर भी तो a³ कॉमन आएगा, a³ कैंसिल। देखो तो ब्रैकेट के अंदर 10 3 थीटा का फॉर्मूला बन रहा है क्या, 10 inverse 10 कैंसिल, 3 थीटा, थीटा की जगह क्या यूज कर सकते हैं, देखो तो यहां से थीटा का वैल्यू अगर मैं निकाल लू, थीटा का वैल्यू क्या होगा, 10 inverse x by a, ठीक है? देखो वो a को साइड चेंज करके उधर लेके जाओ और 10 को साइड चेंज करके उधर लेके जाओ, 10 inverse x by a, दैट मींस 3 10 inverse x by a। और ये जो रेंज दिया गया था ना, इसका काम क्या है, कुछ काम नहीं है, जस्ट वेरीफाई करके, दैट मींस आप लोग ग्राफ में कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। a/√3 लेस देन एक्स के जगह क्या बिठाएंगे, a 10 थीटा और ये a/√3 a कैंसिल, ठीक है? तो -1/√3 ये आपको करके दिखाना नहीं है, ठीक है? ये जस्ट मैं ऐसे ही दिखा रहा हूं आपको, ये जो रेंज दिया गया है, दैट मींस हम लोगों ने तो यहां पर कुछ सब्स्टिट्यूट किया है, कुछ एज्यूम किया है, तो करने के बाद ये क्या रेंज जो दिया गया है वो क्या काम में आ रहा है या नहीं, वो जस्ट मुझे वेरीफाई करना है, ठीक है? जैसे -1/√3 दैट मींस -10 π/2 तो हमारा 30 डिग्री 10 थीटा और इधर 10 π/6 10 30 डिग्री का वेल्यू क्या होता है 1/√3 तो -1/√3 क्या होगा ऐसा ही होगा तो 10 10 10 कैंसिल तो -π/6 लेस देन थीटा लेस देन π/6 है कि नहीं ठीक है तो 10 के साथ कौन सा एंगल था देखो तो 10 के साथ क्या एंगल है 3 थीटा चेक कर लेते हैं 3 थीटा मतलब यहां पर क्या होगा 3 मल्टीप्लाई कर देते हैं हर एक के साथ देखो देखो तो अब 10 फंक्शन का थोड़ा रेंज थोड़ा देखो तो उसका थोड़ा देख लो 10 फंक्शन का डोमेन क्या होता है -π/2 से लेके π/2 तक देखो आ गया ना -π/2 से लेके π/2 तक दैट मींस ये जो डोमेन होता है ना इज अ 10 फंक्शन का डोमेन जो कोई भी एंगल 10 फंक्शन के साथ लगा हुआ है वो एंगल जो है कौन से रेंज में लाई करना पड़ेगा -π/2 से लेके π/2 तक लाई करना पड़ेगा यहां पर 10 के साथ 3 थीटा हो 6 थीटा हो 7 थीटा हो 100 थीटा हो जो भी हो वो सब एंगल्स जो है इस रेंज में ही लाई करना पड़ेगा दैट्स व्हाई वी आर वेरीफाइंग दिस थिंग्स वेदर दिस एंगल दैट मींस ये 3 थीटा जो है ये क्या -π/2 और π/2 के बीच लाई कर रहा है इट इज वेरीफाइड दैट दिस एंगल 3 थीटा लाइंग बिटवीन -π/2 एंड π/2 बस हो गया तो क्वेश्चन नंबर 10 तक हो गया तब तक आप लोग होमवर्क जो है सबमिट करेंगे ठीक है प्रैक्टिस करेंगे अच्छी तरह से ठीक है तो आज के लिए सिर्फ इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में टिल देन स्टे सेफ एंड स्टे हेल्दी बाय एंड जय हिंद एंड इफ यू लाइक माय वीडियोस प्लीज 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 शेयर विद योर फ्रेंड्स शेयर करो लाइक करो कमेंट करो जिससे मुझे थोड़ा एक्चुअली मोटिवेशन मिले तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।